हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं संदीप वर्ल्ड्स। तो उम्मीद करते हैं आपको ये डेली वीडियो पसंद आ रहा होगा। तो आज फिर से हम एक नए स्टेशन की जानकारी को लेके आ चुके हैं। ये है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल स्टेशन, जिसका स्टेशन कोड है CSMT। तो आज इसी स्टेशन के बारे में जानेंगे क्या है यहाँ की इंफॉर्मेशन एंड क्या है यहाँ की फैक्ट्स। तो लेट्स कंटिन्यू द वीडियो। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, स्टेशन कोड CSMT। अगर मैं इस स्टेशन की ओपन के बारे में बात करूँ तो ये स्टेशन ओपन हुआ था मई में 1853 में। और यहाँ के प्लेटफॉर्म्स की बात करूँ तो यहाँ पे टोटल 18 प्लेटफॉर्म्स हैं और इसे ऑपरेट सेंट्रल रेलवे जोन करता है। अगर मैं इस स्टेशन की प्रीवियस नेम के बारे में बात करूँ तो इसका पहले नाम था विक्टोरिया टर्मिनस रेलवे स्टेशन। सो गाइज, कैसी लगी आपको ये हमारी जानकारी। तो पसंद आया तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो भी हमारा नई वीडियो आए आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।